बहुत शुक्रिया। अच्छा, एक मैसेज आप कर सकते हैं हड्डियों के हवाले से। अभी एक लेडी ने कहा कि उनका जो घुटने हैं, सीढ़ियाँ जब चढ़ती हैं तो उनके घुटनों में जैसा क्लिक क्लिक ऑब्वियसली दर्द होता है, जॉइंट है, उसके लिए क्या करना चाहिए उनको? एज पे एक तो डिपेंड करता है, लेकिन जैसे बता रही है ना कि आर्थराइटिस है, इसका मतलब ये है कि जोड़ों का घिस जाना या जोड़ों के अंदर जो चिकनाई या पानी है वो कम हो जाता है और फिर आपस में वो जोड़ हड्डी टकराना शुरू हो जाती है। जिसको हम आर्थराइटिस कहते हैं। पहले वक्तों में तो ये बुजुर्गों में देखा जाता था, लेकिन आजकल ये यंग लोगों में भी देखा जा रहा है। उसकी क्या वजह है? मिशी, उसकी वजह यही आ जाती है ना कि हम लोगों का एक लाइफस्टाइल, बैठे रहना, फिर डाइट, हम लोग जो जंक फूड वगैरह इस्तेमाल करते हैं, बहुत शुगरी डाइट, नमक वाले तली हुई चीजें जिसमें हेल्दी एलिमेंट कोई नहीं है। तीसरा हमारा कि लाइफस्टाइल में एक्सरसाइज जो है ना वो बिल्कुल भी नहीं है। और आजकल खासतौर पर कोरोना के हवाले से भी मैं लोगों को ये कहूँगी, घरों में अगर है ना तो होम एक्सरसाइजेस करें। आप नेट पे अगर देखेंगे तो आपको चेयर एक्सरसाइज मिल जाएंगी, घर में बैठे बैठे चेयर पे कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस आप करें। चेयर या आपके पास मैट है, मैट रख के भी, जो कि मैं आपको इंशाल्लाह कल के शो में बताऊंगी। बिल्कुल। तो उसमें ये होता है कि जोड़ों को आपने मूव करेंगे तो उससे ये नहीं होता कि कार्टिलेज जो है वो और कम हो जाए, ऐसा नहीं है? ऐसा नहीं है मिशी, ये देखिए, ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में गलत कॉन्सेप्ट है कि जोड़ की कोई दर्द होती है तो उनसे ही कहा जाता है कि जी बस आप बैठ जाओ, पट्टियां बांध लो, हल्दी लगा लो, इसको हिलाओ नहीं जब तक कि वो जोड़ मुकम्मल खत्म नहीं हो जाता। बिल्कुल। मेरी रिक्वेस्ट पेशेंट से यही होती है कि आप एक्सरसाइज करें, फिजियोथेरेपी करें, इस ज्वाइंट को चलता रखें, यूज करता रखें। अगर आप इसको छोड़ देंगे यूज करना तो आर्थराइटिस बढ़ जाएगा। इसकी 4 टाइप्स होती है ना, शुरू में होता है कि नॉर्मल है, फिर मीडियम है और 4th टाइप होती है इसमें बिल्कुल एडवांस हो चुका होता है और फिर बाद सर्जरी तक चली जाती है। तो सर्जरी से अवॉइड करने के लिए प्लीज अपना वजन अगर ज्यादा है तो कम करें, डाइट अच्छी करें और एक्सरसाइज जरूर करें। एक्सरसाइज भाई बहुत अच्छा, आप हमेशा बड़ा पॉजिटिव तरीके से मुझे जो उनकी बात समझ आई यही कि मूव करने से शायद दर्द होता है, वो ये कहना मूव करने से, हिलने तो से दर्द अगर फर्ज करें मूव करने से दर्द होता है तो दवाई के अलावा एक दो चीजें, एक तो आपने एक्सरसाइज बताई, मूवमेंट बताई, और डाइट में क्या चीज एक्स्ट्रा खाएं जिससे वो दर्द थोड़ा कम हो? देखिए, इसमें 2 तरह की डाइट्स हैं। एक एंटी इन्फ्लेमेटरी डाइट है जिसका मतलब ये है कि जोड़ों के अंदर जो सोजिश है उसको वो कम करेगी। ठीक है। इसमें हर किस्म के हेल्दी सब्जियां, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स जो भी हमारे मिल रहे हैं, और पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बहुत नवाजा है, हमें हर किस्म के ऑर्गेनिक वेजिटेबल, सब्जियां, फ्रूट्स वगैरह मिल रही हैं, तो उसका इस्तेमाल करें। फिर हमारे लोकली दूध, दही, चीज़, जो भी हमारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कैल्शियम और विटामिन डी की मिकदार है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। देन अगेन हमारा एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट ये होता है कि हम धूप में नहीं जाते कि हम थोड़ा सा काले हो जाएंगे, हमारी स्किन खराब हो जाएगी या कुछ ऐसा मसला होगा। थोड़ी देर सुबह के टाइम या शाम के टाइम हल्की जो धूप जब होती है तो आप धूप में जरूर बैठें, आपका विटामिन डी लेवल्स उससे बेहतर होता है। दूसरी जो टाइप की डाइट है वो यही है कि हड्डियों को स्ट्रेंथनिंग करने वाली डाइट है। एक एंटी इन्फ्लेमेटरी और एक ये हड्डियों को जो है स्ट्रेंथनिंग करने वाली डाइट है। इसमें अगेन आपकी बैलेंस डाइट होनी चाहिए। मैंने नोटिस किया कि अगर बहुत से लोग वेजिटेरियन सब्जियां ही खाएंगे या दालें ही खा रहे हैं या गोश्त ही खा रहे हैं, तो ये कि अपनी डाइट को अपना एक प्लेट का कॉन्सेप्ट रखें कि जब आप खाने के लिए बैठें तो आपकी प्लेट में थोड़ा सा पोर्शन सब्जी का, उसमें कोई सलाद इस्तेमाल कर सकते हैं, दाल भी थोड़ी सी हो, चपाती का एक पीस हो, दही का रायता वगैरह बना के साथ रख लें, तो एक प्लेट को कंप्लीट, जिसको हम रेनबो डाइट कहते हैं या बैलेंस डाइट कहते हैं, उसका इस्तेमाल करें। बहुत ज़्यादा जंक फूड उससे कोशिश करें कि आप दूर रहें, परहेज रखें। कभी कभी कभार को ट्रीट के तौर पे आप उसको यूज़ कर सकते हैं।